एक फुल्का और देना रे। ये लो देवर जी, ठूस लो। देवर जी के फुलके पका पका कर मैं थक गई हूँ रे। या तो तुम्हारे भाऊ कलिया का कुछ करो या मुझे तलाक दो। ठीक है रे, करता हूँ कुछ। भैया भाभी, मैं बाहर कोई काम जा रहा हूँ रे। आप लोग अपना ख्याल रखना रे। जब कलिया शाम को आएगा तो उसको जहर वाला दूध देंगे रे। हाँ हल्कू जी, आज आपके भैया कलिया को टपका देंगे रे। भैया भाभी, आपको कुछ बताना है रे। हाँ देवर जी, बताने से पहले दूध पी लो रे। मैं अपनी पेंशन के पैसे से आपके लिए कपड़े लाया हूँ रे। कलिया, हमने बहुत बड़ी गलती कर दी रे। भैया, मेरी भाभी का ख्याल रखना रे। भाभी मुझे बहुत प्यार देती थी रे।